बैंडेड क्रैप है। वाइट या येलो और ब्लैक बैंड होता है इसमें अल्टरनेटली। ये हाईली वेनमस है। इसका वेनम न्यूरोटॉक्सिन होता है और ये लगभग स्लो रहता है काफ़ी। ये हम लोग का जो इंडियन कॉमन क्रैप है उसके जैसा ये फुर्तीला नहीं है, ये स्लो रहता है, लेकिन है उसी के फैमिली, पंगेरस फैमिली का ही ये सांप है। हाँ, इसको राज सांप कहते हैं या बेंडेड क्रैप कहते हैं। इसको कुकरी भी कहते हैं, कॉमन कुकरी, ठीक है। और हाईली न्यूरोटॉक्सिक, इसका पॉइजन हाईली न्यूरोटॉक्सिक होता है जो कि नर्वस सिस्टम को डैमेज करता है, ठीक है। और ये अभी से लेके अप्रैल महीना तक एडल्ट होगा। ये अभी बच्चा सांप है, अप्रैल महीना तक ये एडल्ट हो जाएगा। अभी तुरंत का बर्थ है इसका। और ये एग लेइंग स्नेक, ठीक है। और ये इंडियन पॉइजनस वेनमस स्नेक में वन ऑफ द वेनमस है, क्योंकि जल्दी इसका एंटी वेनम नहीं बनता है। ये नॉन वेनमस होता है और ये फ्लाइंग करता है, एक ट्री से दूसरे ट्री पर काफ़ी तेज़ी से फ्लाइंग करता है। ये बिल्कुल नॉन वेनमस है। ये छोटे छोटे छिपकली और कीड़ा मकोड़ा खाना पसंद करता है, ठीक है। और ये भी हमारा पर्यावरण मित्र है, पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए सांप को बचाए रखे। ये ऑर्नामेंटल स्नेक है। ये भी ट्री पर रहता है और काफी खूबसूरत सेमी वेनमस है। इसका अंदर में स्तन हाईली वेनमस नहीं है। ये चेली छिपकली को खाना पसंद करता है, सेमी वेनमस है। ये सांप को बचाएं, पर्यावरण को बचाएं और सांप को बचाएं।